उसका मालिक का नाम था राजेश कपाड़िया। उनके पास बहुत सारे हवाई जहाज थे। हर साल कंपनी का फायदा को देखकर कपाड़िया बहुत खुश होता था। लेकिन कुछ साल के बाद अग्रवाल एयरलाइंस कहकर और एक हवाई जहाज का कंपनी मुकाबला के लिए आए थे। तब उस साल में आया नुकसान को देखकर